तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस, मैंने फ्लिपकार्ट में बोया बाय M1 का ऑर्डर दिया हुआ था, जो कि कल ही डिलीवर हुआ है। मैंने 900 रुपये परचेज़ किया है। तो आप देख सकते हैं, मैंने ऑनलाइन भी इसको चेक किया था। इसका जो सिक्योरिटी कोड होता है उसको ऑनलाइन में चेक किया हूँ, बिल्कुल ही ओरिजिनल प्रोडक्ट है। और अभी जो मेरा साउंड जो रिकॉर्ड हो रहा है वो iPhone 11 से हो रहा है। तो मैं अभी आपको इसको चेक करके बताने वाला हूँ, तो वीडियो का पूरा देखना, कहीं भी स्किप मत करना। और तो करते हैं। तो गाइस, मैंने बोया की जो माइक है उसको लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया है। अभी आप जो साउंड सुन रहे हैं बोया के माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो आप क्वालिटी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बता। जो साउंड आ रहा है साउंड की क्वालिटी कैसी है एक बार ज़रूर कमेंट करें, ताकि मुझे भी पता चलेगा। अभी जो बाहर की नॉइस है, जो बाहर की बैकग्राउंड साउंड है, वो मुझे भी अभी पता नहीं है कि कैसे आ रही है। तो जब वीडियो एडिटिंग करूँगा तभी मुझे पता चल पाएगा। वैसे तो मैं ये बोया का जो माइक है फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। तो आप हो सके तो आप फ्लिपकार्ट से ही ऑर्डर करना। मैंने 900 रुपये में मंगाया हुआ था। अमेज़न से बिल्कुल मत मंगाना, क्योंकि वहाँ आपको डुप्लीकेट प्रोडक्ट भी मिल सकता है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।